अब चलाते हैं इससे, ये है पिकॉक डांस। तो देखते हैं कि मोर किस तरीके से अपना डांस दिखाता है। जी हाँ गाइस, आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर मोर बना हुआ है, तो नीचे इसके रखने के लिए है, इसको ऐसे करते हैं और ज़मीन पे रखते हैं। अब इसे चला के देखते हैं। हाँ हाँ। तो गाइस यार कुछ इस तरीके का था पिकॉक डांस। आपने देखा, काफ़ी अच्छा था। आपको ट्राई करना हो तो आप ट्राई कर